ये देखो एक ट्रक आ रहा है, थोड़ा पास से दिखाते हैं आपको। अभी आप ये गिन के बताइए कि इसके कितने पहिए हैं, टायर कितने हैं, वो गिन के बताइए आपको। ये देखो, ये महाराष्ट्र में हमको देखने को मिला। और ये देखिए अग्रवाल कैरियर्स। अब इसके टायर गिनने शुरू करते हैं। ये देखिए जी, इस तरह के ट्रक